जब आप सुबह उठें तो आपके अगर इन जगहों पे यानी कि टेम्पल्स पे अगर पेन हो रही है या आपको सर दर्द हो रहा है, फेशियल पेन अगर आपको हो रही है और आपके जो टीएमजे के मसल्स हैं यानी कि इस जॉइंट के जो मसल्स हैं अगर आपको टेंस फील हो रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप दांतों को ग्राइंड करते हैं, इनके ब्रक्सिज्म करते हैं। इसके अलावा ये मैंने आपको एक्स्ट्राऑरली एक सिम्टम्स बताए हैं। मैं आपको इंट्राऑरली बताती हूँ कि अगर आपको दांत जो हैं उनकी ऊपर वाली सर्फेसिस जो कि फ्लैट नहीं होती नेचुरली, अगर आपको वो फ्लैट फील होती हैं या आपको ज़्यादा दांतों में क्रैक्स फील होते हैं, बहुत ज़्यादा दांतों में क्रैक्स फील हो रहे हैं या आपकी फिलिंग्स और वो टूट गई हुई हैं, तो इसका मतलब है कि आप दांतों को रात को रगड़ते हैं।